राजस्थान में बदला मौसम का मिजाज, कई जिलों में आंधी के बाद बारिश, गर्मी से राहत। जोधपुर। राजस्थान के कई जिलों में बुधवार को मौसम ने अचानक करवट ली। पहले तेज आंधी और फिर बारिश ने लोगों को झुलसाने वाली गर्मी से राहत दी। जोधपुर और सोजत में बुधवार शाम करीब 4 बजे अचानक तेज अंधड़ आया, जिसके तुरंत बाद बारिश शुरू हो गई। जोधपुर के अलावा उदयपुर, चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा में भी दोपहर बाद मौसम बदला और तेज हवाओं के साथ अच्छी बारिश हुई। इस दौरान कई इलाकों की सड़कों पर पानी बहने लगा और तापमान में गिरावट आई। वहीं जैसलमेर में सुबह से ही रेत का गुबार छाया रहा, जिससे दृश्यता प्रभावित हुई। मौसम केंद्र जयपुर के अनुसार गुरुवार 29 मई से प्रदेश में लू और तेज गर्मी से राहत मिलने की संभावना है। भरतपुर, कोटा और बीकानेर संभाग में आंधी और बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इससे पहले मंगलवार को बाड़मेर, जैसलमेर और फलोदी में अधिकतम तापमान 45 डिग्री सेल्सियस से ऊपर दर्ज किया गया था। बाड़मेर में सबसे अधिक तापमान 46.6 डिग्री सेल्सियस रहा। मौसम विशेषज्ञों के अनुसार गुरुवार से प्रदेश भर में हीट वेव का असर कम हो जाएगा और गर्मी से राहत की उम्मीद है। राजस्थान में बदला मौसम का मिजाज, कई जिलों में आंधी के बाद बारिश, गर्मी से राहत। जोधपुर। राजस्थान के कई जिलों में बुधवार को मौसम ने अचानक करवट ली। पहले तेज आंधी और फिर बारिश ने लोगों को झुलसाने वाली गर्मी से राहत दी। जोधपुर और सोजत में बुधवार शाम करीब 4 बजे अचानक तेज अंधड़ आया, जिसके तुरंत बाद बारिश शुरू हो गई। जोधपुर के अलावा उदयपुर, चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा में भी दोपहर बाद मौसम बदला और तेज हवाओं के साथ अच्छी बारिश हुई। इस दौरान कई इलाकों की सड़कों पर पानी बहने लगा और तापमान में गिरावट आई। वहीं जैसलमेर में सुबह से ही रेत का गुबार छाया रहा, जिससे दृश्यता प्रभावित हुई। मौसम केंद्र जयपुर के अनुसार गुरुवार 29 मई से प्रदेश में लू और तेज गर्मी। सूर्यनगरी की विश्वसनीय एड एजेंसी जीएम एडवर्टाइजिंग जोधपुर, दैनिक समाचार पत्र, दैनिक भास्कर, राजस्थान पत्रिका, दैनिक नवज्योति, राष्ट्रदूत, सेवा भारती में आज ही अपना विज्ञापन बुक करें। संपर्क करें 70 141 61 119। आपकी सेवा में एड डिजाइन बनाने की सुविधा उपलब्ध।